يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعِ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا وكذلك يقول أبو هريرة رضي الله تعالى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يتقارب الزمان ويقبض العلم وتظهر الفتن ويلقى الشح ويكثر الهرج قالوا وما الهرج يا رسول الله قال القتل رواه البخاري برادران اسلام خواتین ملت خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ آل عمران کی کچھ آیتیں تلاوت کی ان آیتوں کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اے مسلمانوں تم سب اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو دیکھو آپس میں جماعتیں فرقے نہیں بننا تم کو یاد نہیں کہ اسلام آنے سے پہلے تم لوگ آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے اللہ نے اسلام کی بدولت تمہارے دلوں میں الفت اور محبت قائم کر دیا اب تم بھائی بھائی بن کر زندگی گزار رہے ہو اللہ تعالیٰ ایسے ہی تمہارے لیے نشانیاں بیان کرتا ہے تاکہ تم سیدھے راستے پر باقی رہو میں نے دو حدیثیں بھی سنائی جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کی ہے اور دونوں صحیح حدیثیں بخاری کی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نیکی کے کام کرنے میں جلدی کرو کچھ فتنے آئیں گے ایسے فتنے کے آدمی کو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ کیا کریں کس کا ساتھ دیں کس کا ساتھ نہ دیں جیسے اندھیری رات ہوتی ہے روشنی کا نام و نشان نہیں ہوتا ہے تو آدمی کو سمجھ میں نہیں آتا کہ دائیں جائیں بائیں جائیں سامنے جائیں پیچھے جائیں یا وہیں کھڑے رہیں
समझ में नहीं आता ना, वैसे ही ये फितने आएंगे। ऐसे बड़े फितने होंगे कि सुबह में तो आदमी मुसलमान नज़र आएगा, शाम में देखेंगे तो मुसलमानों के साथ नहीं रहेगा, काफिर की तरह रहेगा। ऐसे भी होगा कि शाम में हम किसी को मुसलमान समझेंगे, बड़ा अच्छा है, दीनदार है, नमाज में भी आया था, सुबह में मालूम हुआ कह रहे वो तो ख़राब हो गया, वो तो उसका अकीदा बिगड़ गया, वो तो गुमराह हो गया, वो तो बर्बाद हो गया। ऐसा आएगा इन फितने के ज़माने में जिनका ईमान मजबूत नहीं रहेगा, दुनिया के छोटे छोटे फ़ायदे के लिए दीन को बेच देंगे, दीन की कदर व कीमत नहीं होगी, दुनिया की हिर्स बहुत आ जाएगी, हर आदमी दुनिया तलब करने के लिए कोशिश करेगा, अगरचे के उस दुनिया की तलबी में उसके दीन की बर्बादी भी हो तो उसको फिक्र नहीं होगी। इसी तरह एक और भी हदीस मैंने पढ़कर सुनाई, इसके अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ज़माना बहुत नज़दीक हो जाएगा, अब दिन गया दूसरा दिन आ गया, अब जुमा गया दूसरा जुमा आ गया, अभी महीना गया दूसरा महीना आ गया, जल्दी के साथ तेज़ी के साथ वक्त गुजरने लगेगा। अगरचे के दिन रात के 24 घंटे हैं, लेकिन फिर भी गुज़रते हुए आदमी को मालूम ही नहीं होगा कितने जल्दी ज़माना गुज़रते चला जाएगा। एक तो ये होगी क़ियामत के करीब की अलामतें, एक अलामत ये भी है कि इल्म उठ जाएगा, इल्म उठा लिया जाएगा। और इल्म उठाया जाता है तो इसका मतलब ये नहीं कि जो जानते हैं उनके सीने से खींच कर इल्म निकाल लिया जाएगा, नहीं, उलमा का इंतकाल हो जाएगा, उलमा मर जाएंगे, उनकी जगह लेने वाले कोई नहीं रहेंगे। जैसे कि आज का ज़माना है कि अच्छे अच्छे उलमा ख़त्म हो जाते हैं, उसके बाद वैसे उलमा पैदा ही नहीं होते हैं, दीन इल्म की तरफ रगबत ख्वाहिश कम हो गई। हाँ, जो लोग दीन की ख्वाहिश रखते हैं वो किसी भी तरह इल्म हासिल करना चाहते हैं, अब उनकी मजबूरी है कि उलमा नहीं मिलते, इधर उधर देखते हैं, पढ़ते हैं, सीखने की कोशिश करते हैं, गुमराह हो जाते हैं। आलिम के बग़ैर जब भी इल्म हासिल किया जाएगा, आलिम के बग़ैर जब भी रहनुमाई हासिल करने की कोशिश की जाएगी, गुमराही आएगी। इसलिए कि अल्लाह ताला ने उलमा की इतनी फजीलत बयान की कुरान मजीद के अंदर, मालूम होता कि बहुत बड़ा मर्तबा इनका दीन के अंदर है। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिल उलमा, अल्लाह से डरने वाले उलमा ही होते हैं। अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह गवाही देता है, फरिश्ते गवाही देते हैं, और फरिश्ते गवाही देते हैं और उलमा गवाही देते हैं, अल्लाह एक है। उलमा को अल्लाह ने किसके साथ मिलाया? अपने साथ मिलाया, फरिश्तों के साथ मिलाया। इतना बड़ा मर्तबा और मकाम उलमाए किराम का कुरान मजीद बयान करता है। और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा नबियों के वारिस होते हैं। किस चीज़ में वारिस होते हैं? इल्म में, दीन में, तक्वा में। नबी ने कोई पैसा वैसा नहीं दिया, और उलमा को पैसा वैसा इस तरह नहीं मिलेगा जब चाहे उठा ले जितना चाहे खर्च करे, नहीं, इल्म की विरासत हमने उनको दी है। मालूम ये हुआ कि उलमा की बहुत बड़ी कदर दीन के अंदर है, इसलिए कि उलमा ही दीन की हिफाजत करने वाले हैं, जैसा कि बयान किया जाएगा। और फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, फितने आम हो जाएंगे, फितने आम हो जाएंगे, तज़हरुल फितन, कौन सा फितना कब शुरू होगा समझ में नहीं आता, एक फितना ख़त्म भी नहीं होता कि दूसरा, दूसरा ख़त्म नहीं होता तीसरा, फितने दिन ब दिन बढ़ते जाते हैं। और फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वयुल्का अश्शुह, कंजूसी बखीली दिलों में पैदा हो जाएगी, कमाने की बहुत ख्वाहिश होगी, माल जमा करने की बहुत ख्वाहिश होगी, खर्च करने का दिल नहीं होगा,
बहुत ज़्यादा ख्वाहिश पैदा हो जाएगी माल और दौलत हासिल करने के लिए। और फरमाया आखिर में वयकसुरुल हरज, खरज हरज आम हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। सहाबा ने पूछा अल्लाह के रसूल हरज किसको कहते हैं? अल्लाह के रसूल का अल कत्ल, रोज़ कि ना किसी को कत्ल करते रहेंगे, जहाँ देखो कत्ल, जिसको देखो कत्ल। ऐसी क़ियामत की अलामतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की। तो लिहाजा हर ज़माने में फितने थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना खैर आफियत से गुज़रा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला का ज़माना आया तो ज़कात नहीं देने के लिए कुछ कोशिश किया, ये एक फितना। और बहुत से लोग जो ईमान उनके दिलों में नहीं था फिर कुफर की तरफ पलट गए, ये भी एक बड़ा फितना। लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला ने अपने ईमान की ताकत से इस फितने को दबा दिया। जो लोग ज़कात नहीं देना चाहते थे बाकायदा उनके साथ जिहाद किया, और जो लोग के इस्लाम से फिर गए उनके साथ जिहाद किया और उनको कत्ल किया। ये एक फितना। तो अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से रुखसत होने के बाद, वफात के बाद, ये एक फितना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला के ज़माने में शुरू हुआ। हज़रत उमर इबन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला खलीफ़ा बनाए गए। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी खिलाफत का ज़माना लंबा था। हज़रत अबू बकर तो सिर्फ 2.5 साल खलीफा रहे, हज़रत उमर इबन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला 8 साल से ज़्यादा खलीफा रहे, 10 साल के करीब तक खलीफा रहे। अल्लाह ने उनको इतनी ईमानी बसीरत दी थी कोई फितना उनके ज़माने में नहीं उठ सका। कुछ भी मालूम होता तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अपना डंडा लेके उसकी ख़बर लेते थे, इतना सख्त ईमान था उनका। उनको फिक्र हुई कि या अल्लाह दुनिया में आइंदा क्या होगा या अल्लाह। एक मर्तबे साहब इकराम मौजूद थे, हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब ने पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितने के ताल्लुक से कुछ बताया क्या? हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला ने कहा हाँ, बीवी शोहर के लिए फितना है, शोहर बीवी के लिए फितना है, माल और दौलत फितना है, ये सब फितना है। फितने का मतलब समझ लीजिए आजमाइश। वजालना बादकुम लिबादिन फितना, अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने एक दूसरे को आजमाइश का ज़रिया बनाया है। बीवी देकर शोहर को अल्लाह आजमाता है, बीवी का हक अदा करता है, बीवी के साथ अच्छा सलूक करता है, बीवी मिल गई तो आंखें नीच हो गई, शर्मगाह की हिफाजत हो गई, बीवी के साथ कैसा सलूक करते हो। शोहर देके बीवी को आजमाता है, शोहर की फरमाबरदारी करती हो, शोहर के साथ अच्छा रहती हो, शोहर की इज्जत करती हो, शोहर के माल में खयानत तो नहीं करती, सब टेस्ट है। बच्चे दिए तो अल्लाह ताला आजमाता है बाप को भी माँ को भी, बच्चे को दीनदार बनाते हैं, दीन सिखाते हैं, दीन की बातें बताते हैं, उनको अल्लाह और अल्लाह के रसूल के मुतल्लिक कुछ सिखाते हैं। बच्चे मिल गए, अब इसके बाद टेस्ट शुरू हो गया हमारा। हम तो ज़रूर ये सोचते हैं कि बच्चा पेट में है, जब इसे सोचते हैं किस कॉन्वेंट में दाखिल करें, किस स्कूल में दाखिल करें, किस इंग्लिश मीडियम स्कूल में इसको भेजें, ये तो ज़रूर सोचते हैं बहुत सारे लोग। लेकिन ये कम सोचते हैं कि हमारा बच्चा दीनदार बने, दीन पर अमल करने वाला बने। इस तरह देखिए टेस्ट बहुत होता है, ये सब टेस्ट टेस्ट टेस्ट। माल दिया अल्लाह ताला इंसान को, ये माल हलाल तरीक़े से कमाता है क्या? हलाल तरीक़े से खर्च करता है क्या? नेकी के कामों में खर्च करता है क्या? ये भी एक टेस्ट मालदारों के लिए। हाँ शादी आती है तो पूरा माल खर्च करने की हिम्मत आ जाती है, कर्ज भी लेके, सूद पर भी कर्ज लेके शादी रचाएंगे, लेकिन दीन के काम करने के लिए जो दे सकते वो भी नहीं देंगे। माल का टेस्ट ऐसे होता है मेरे भाइयों। एक बीमार है, हम तंदुरुस्त हैं, उस बीमार को देख के अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, वो हमारे लिए टेस्ट बन गया कि देखो उसको देखते हो ना तुम, अल्लाह का शुक्र अदा किए, अल्लाह ने तुमको सेहत दी,
तंदुरुस्ती दी, चलते हो, फिरते हो, बोलते हो, कमाते हो, सब कुछ है ना, शुक्र अदा करो, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिम्मबतला का वफ़ज़लनी अला कथीरिन मिम्मन खलक तफ़दील, अल्लाह तेरा शुक्र है अल्लाह, उसको जो बीमारी दिया, जो उसको मजबूरी दिया, उससे मुझे बचा कर रखा अल्लाह, दुनिया में कितने लोगों से मुझे अच्छा बना कर रखा ना अल्लाह। देखिए, एक मरीज सेहतमंद आदमी के लिए टेस्ट होता है, एक फ़कीर एक मालदार के लिए टेस्ट होता है। मालदार को दौलत दे के कहता फ़कीर का ख्याल करते हो कि नहीं, फ़कीर को फ़कीर बना के कहता अल्लाह ताला मैंने तुझे फ़कीर बनाया, सब्र करता है कि नहीं, अल्लाह अकबर, ये पूरा टेस्ट। तो हमारी पूरी ज़िंदगी टेस्ट ही टेस्ट है मेरे भाई। तो हज़रत उज़ैफ़ा ने कहा हाँ, मुझे मालूम है कि अल्लाह के प्यारे रसूल ने फरमाया बीवी का फितना, शोहर का फितना, घर का फितना, माल का फितना। हज़रत उमर ने कहा ये नहीं पूछता हूँ जी, ये बहुत छोटी छोटी बातें हैं, आदमी नमाज रोज़ा करता है तो अल्लाह ताला उनके गुनाहों को माफ़ फरमाता है, लेकिन मैं तो ऐसा फितना पूछता हूँ वो जब शुरू हो जाएगा फिर बढ़ता चले जाएगा, ख़त्म नहीं होगा। हाँ, लेकिन अमीरुल मोमिनीन आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, आपके दरमियान और फितने के दरमियान एक मजबूत दरवाज़ा है, फितना अंदर आ ही नहीं सकता ना। हाँ, वो दरवाज़ा अगर टूट जाएगा तो फितने अंदर आ जाएंगे। कहा टूट जाएगा, खुला नहीं, खोला नहीं जाएगा। कहा नहीं, टूट दिया जाए, तोड़ दिया जाएगा। कहा जब तोड़ दिया जाएगा फिर फितने बंद नहीं होंगे, दरवाज़ा बंद नहीं होगा। खुला तो बंद कर सकते हैं, टुकड़े टुकड़े हो गया तो आप कैसे, मतलब ये हुआ कि आपको अल्लाह ने फितनों से हिफाजत की है, आपके ज़माने में कोई फितने नहीं आएंगे, आप इस दुनिया से चले जाएंगे फितने आ जाएंगे, पूरे फितने फिर कभी ख़त्म नहीं होंगे। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला की शहादत के बाद जो फितना शुरू हुआ, आज तक मुख्तलिफ शक्लों में वो फितना बढ़ते चले जाता है। ये फितना है मेरे भाई, लिहाजा हम सब एक दूसरे के लिए फितना है। फितने का मतलब समझ गए ना, आजमाइश है, इसका मतलब यही है। ये नहीं कि फितना एक दूसरे को बिगाड़ते हैं, एक दूसरे को फसाद मचाते हैं, वो मतलब नहीं है फितने का। तो अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं देखो क़ियामत से पहले बहुत से फितने आ जाएंगे जी, तुमको चाहिए कि उन फितनों से बचने की तदबीर करो। अच्छे अच्छे आदमियों का मुसलमान समझते हैं मेरे भाई, चंद दिन के बाद मालूम हुआ कि वो तो ऐसा हो गया, वो तो वैसा हो गया, आज हदीस को मानने वाला था, चंद दिन के बाद मालूम हुआ तो मुनकिर हदीस हो गया, हदीस को मानता नहीं है। किसी को हमने देखा कि पांच वक्त की नमाज़ पढ़ रहा था, बड़ा नेक था, उलमा की रहनुमाई नहीं ना, उलमा से वाबस्ता नहीं ना, गुमराह हो जाते। क्या हुआ भाई? अरे वो तो कहता नमाज़ पढ़ने से क्या फ़ायदा मिला, कितने दिन नमाज़ पढ़ा, कितने महीने नमाज़। देखो सुबह में मुसलमान मालूम होता है और शाम में काफिर मालूम होता है, शाम में मुसलमान मालूम होता है, सुबह में काफिर बन जाता है। ऐसा ज़माना आने वाला है, लिहाजा तुम अपने ईमान की हिफाजत करो, अपने अकीदे की हिफाजत करो, अपने दीन की हिफाजत करो, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। लिहाजा हमको चाहिए कि इन बातों का ख्याल करें। दूसरी हदीस के अंदर भी यही बातें बयान की गई, दुनिया में जितने मजाहिब हों, अदियान हों, जो भी शुरू हुए, उनके सामने हमेशा दो चैलेंज रहते हैं, एक बाहर से आने वाला चैलेंज, एक दीन वाला चाहता है कि दूसरे दीन को मिटा दे, जैसे आम तौर पर इस्लाम को मिटाने के लिए सारे दीन वाले कोशिश करते हैं, ये भी एक बहुत बड़ी आजमाइश है, बहुत बड़ा फितना है। तो एक बाहर का फितना हुआ, जो मुसलमान नहीं है, गैर मुस्लिम है, उनकी तरफ से, चाहे वो काफिर हों, चाहे ईसाई हों, चाहे यहूदी हों। अल्लाह ताला ने फरमाया लतुबलवुन्ना फी अमवालिकुम व अनफुसिकुम व लतस्मउन्ना मिनल्लज़ीन ऊतुल किताब मिन क़ब्लिकुम व मिनल्लज़ीन अशरकू अज़न कसीरा व इन तस्बिरू व तत्तकू फ़इन्न ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर। देखो जी मुसलमानों, ऐसे दिन भी आएंगे, ये कब नाजिल करता अल्लाह ताला आयत,
جبکہ مسلمانوں کی حکومت مضبوط ہے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں سارے اسلام کو نافذ کر رہے ہیں تب اللہ تعالیٰ کہتا ہے تمہارے مال میں اور تمہاری جانوں کو ایک آزمائش آئے گی بہت بڑی آزمائش آئے گی کوئی تم کو گالی دے گا کوئی تم کو برا کہے گا کوئی تم پر لعنت کرے گا سب ہوگا یہ کس کی طرف سے ہوگا یہودیوں کی طرف سے ہوگا عیسائیوں کی طرف سے ہوگا مشرکوں کی طرف سے ہوگا ہم کیا کریں کہا کہ صبر کرنا پڑے گا صبر کرنا پڑے گا برداشت کرنا پڑے گا اگر تم نے یہ سب سنا اور تمہارے ساتھ پیش آیا صبر کیا تم نے بہت دل گردے کی بات ہے ایسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو لہٰذا ہر زمانے میں فتنے تھے خارجی فتنے باہر سے آنے والے داخلی فتنے اپنے اندر آنے والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یوں سمجھیے کہ بنو امیہ کے دور میں اس سے پہلے حضرت علی کے زمانے میں خوارج کا ایک فتنہ آیا پکے مسلمان بننا جھوٹ بولا جہنم یہ کیا جہنم ہر چیز کو جہنم اللہ اکبر ایسے انتہائی خطرہ مسلمانوں کے لیے یہ جماعت جن کو متطرفین کہتے ہیں ایکسٹریمسٹ کہتے ہیں نا یہ لوگ پیدا ہوئے لڑتے تھے حضرت علی کے ساتھ لڑتے تھے حضرت معاویہ کے ساتھ کہتے علی کافر ہے معاویہ کافر ہے علی کو جو بھی مانتا ہے کافر ہے ارے ایسے فرقہ ایک پیدا ہوا پھر دیکھتے دیکھتے خبر روافیس کا فتنہ پیدا ہوا جن کو کہتے ہیں شیعہ کہتے ہیں حضرت علی کے علاوہ سب کافر ابو بکر کافر عمر کافر عثمان کافر پورے صحابہ کافر سوائے چار کے پانچ کے یہ بھی ایک فتنہ آیا پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ معتزلہ ایک فرقہ آیا فلاں فرقہ آیا لیکن اللہ نے جن کو بچانا چاہا ہمیشہ جماعت کے ساتھ رہے اللہ نے ان کو علم کی دولت سے نوازا تھا وہ گمراہ نہیں ہو سکے ایک بھی صحابی ان فتنوں میں نہیں جا کر پڑے جو صحابی نہیں تھے وہ سب جا کے اس گمراہ فرقوں کے ساتھ ہو گئے لہذا ہر زمانے میں فتنے اندر سے بھی اٹھے باہر سے بھی اٹھے آج بھی یہی فتنوں کا دور ہے میرے بھائیوں فتنوں سے بچنے کے لیے آدمی کو اپنے ایمان پر مضبوطی کے ساتھ جم کر رہنا چاہیے دیکھیں کہ صحابہ کرام اور اس کے بعد جو فتنے آئے وہ لوگ کیسے ان کا مقابلہ کیے ان فتنوں سے بچنے کے لیے کیا صورت اختیار کی پہلی بات تو یہ کہ کتاب و سنت کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے اس لیے کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت رسولہ دو چیزیں میں دے کر تم کو جاتا ہوں دنیا سے جب تک تم ان کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہو گے گمراہ نہیں ہوگے ایک تو اللہ کی کتاب اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت لہٰذا جن لوگوں نے قرآن کو اور حدیث کو مضبوطی کے ساتھ پکڑا کبھی ان باطل فرقوں کے فتنے میں نہیں آئے کبھی گمراہ نہیں ہوئے اللہ نے ان کو بچایا دوسری بات ہم نے یہ دیکھی ہمیشہ عوام پبلک علماء کے ساتھ تھے علماء کی تربیت میں تھے علماء سے کٹے نہیں جڑ کر رہے کوئی بھی فتنہ آیا عالم سے پوچھا مولانا یہ سن رہے ہیں ہم لوگ کیا کہتے ہیں آپ وہ بتائیں گے ایسے رہنا چاہیے ویسے رہنا چاہیے فلاں کرنا چاہیے اپنے دین کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے ورنہ تو گمراہ ہو جائیں گے کتنی اچھی بات بولتے ہیں بھائی اسلامی حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں دنیا میں چور کا ہاتھ کاٹیں گے زانی کو رجم کریں گے یا کوڑے لگائیں گے فلاں فلاں اسلامی حکومت جو بھی اسلام کے خلاف سب کو ختم کریں گے اللہ اکبر شروع ہوا داعش IS شروع ہوا ایسے ہی نعرے لے کر اٹھے علماء نے کہا گمراہ ہیں یہ خوارج کا فرقہ ہے بعد میں پتہ چلا کہ اسرائیل کا فرقہ ہے جلد بازی علماء سمجھیں گے بات کو ان کے نعروں کو دیکھ کر ان کی باتوں کو دیکھ کر اور ان کے کاموں کو دیکھ کر خوش ہو جائیں گے اللہ قبروں کو گرا دیے جن کی پوجا ہوتی تھی اور سب فلاں بدعت ختم کر دیے فلاں کیے سب دکھاوے کے کام ہیں یہ علماء سمجھتے ہیں
लोग तो इसको नहीं समझ ना सकते ना, कितने गुमराह नौजवान होंगे जिनके उलमा के साथ कोई ताल्लुक नहीं होगा, वो दो हों के चार हों, अरे इतने अच्छी बात करते हैं, हम भी जाएंगे, हम भी जिहाद में शरीक होंगे। जिहाद नहीं, फसाद है वो, ये उलमा जानते होंगे ना। लिहाजा उलमा से कभी नहीं कटना चाहिए, उलमा की कदर करो और उलमा के साथ वाबस्ता रहो, जुड़ कर रहो। उलमा से कटोगे गुमराह होगे। किताब पढ़ेंगे, इंटरनेट में सब देख लिया, सब पढ़ लिया, इल्म अगर उलमा के ज़रिए नहीं आया, उलमा की तरबियत में रहकर अगर इल्म नहीं आया, कुछ भी पढ़ लो, कुछ भी कर लो, जज्बा और जोश तो ज़रूर पैदा होगा लेकिन होश ख़त्म हो जाएगा। मालूम नहीं क्या सही है क्या गलत है, अच्छा अच्छा काम करके सोच के करते रहेंगे लेकिन मालूम है सब ये बिदअत है, ये गलत है। इसलिए हमने देखा ये तो किताब व सुन्नत को मजबूती के साथ थाम कर रहे, दूसरी बात उलमा की तरबियत में रहे, उलमा के साथ जुड़े रहे, उलमा के सोहबत में रहे, अल्लाह ने उनको गुमराही से बचाया। तीसरी बात हमने ये देखी कि हमेशा जमात के साथ रहे, माशाल्लाह जमातें हैं, उनके अमीर हैं, अब जमात से कट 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 कर अपना अपना जाएंगे, गुमराह हो जाएंगे। मुफीद काम है, अच्छा काम है, जमात से बोलेंगे भाई ऐसा काम करें, हाँ जमात वाले इजाज़त देंगे ज़रूर कीजिए, हमारे सुपरविजन में कीजिए। बाज़ मरतबे तो ऐसा होता है कि कोई काम करना चाहते हैं, जमात से पूछते हैं हम ये काम करना चाहते, नहीं भाई चलो हम अपना अलग कर लेंगे। जमात से मत कटिए, जमात के साथ रहिए, और जमात है उलमा का नाम, और जमात है हक पसंद लोगों का नाम, ज़्यादा लोगों का नाम जमात नहीं है। तीन आदमी हों जो हक पर हों तो वही जमात है, ऐसे ही सहाबे इकराम ने कहा। लिहाजा हमने देखा सहाबे इकराम हमेशा जमात के साथ जुड़ कर रहे, कट कर नहीं रहे। जो लोग कटे वो मोतज़िला बने, खवारिज बने और सब बहुत सारे गुमराह फिरके बने, जमात से कटे। चौथी बात फितनों से बचाने के लिए इल्म का हुसूल, इल्म जब तक हासिल नहीं करोगे फितनों से नहीं बचोगे। इल्म तुम्हारी रहनुमाई करता है क्या करना है कैसे रहना है, इस मुसीबत के वक्त में हम उलमा से क्या फतवा लें क्या करें, इल्म की रहनुमाई। और इल्म का मतलब है दीन इल्म, अकीदा हो, किताब व सुन्नत की मालूमात हो, इसके लिए वक्त निकालना चाहिए, इसके लिए वक्त देना चाहिए। इसलिए जो आदमी के दीन इल्म हासिल करने के लिए मेहनत करता है वो गोया जिहाद के रास्ते में रहता है, जो आदमी के दिल दीन इल्म हासिल करने के लिए सफ़र करता है उसके लिए मछलियाँ दुआ देती हैं, चींटियाँ दुआ देती हैं, फरिश्ते पर बिछाते हैं और वो गया जन्नत के रास्ते पर चलता है। दीन इल्म हासिल करना सारे फितनों से बचाता है। लोग इल्म की अहमियत को बताने के लिए और इल्म के फ़ायदे को बताने के लिए वाक़या ज़िक्र करते हैं, हो सकता है कि वाक़या सही हो या समझाने के लिए कहा गया हो। कहते हैं कि अब्दुल क़ादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह वो बहुत नेक आदमी थे, उनके खिलाफ़ बहुत सारी चीज़ें लोगों ने लिख दी, उनकी जितनी बातें मालूम होती हैं बहुत सी और बातें किताब व सुन्नत के मुताबिक हैं, नमाज का तरीक़ा लिखते हैं गुनियतुत तालिबीन में, सारी बातें सही हदीस के मुताबिक मालूम होती हैं, लेकिन उनको एक ऐसा पीर बना दिया कि साहब गुमराह हो गई दुनिया। अब्दुल क़ादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह कहीं जा रहे थे, अपने ज़माने में तक़वा तहारत में मशहूर थे, कभी ना किसी की गिबत किया, ना किसी को परेशान किया, ना कभी गलत चीज़ को देखा, कुछ नहीं, बड़े नेक बड़े अल्लाह वाले आदमी थे। जा रहे थे तो आवाज़ आई अब्दुल क़ादिर जीलानी, तेरी इबादतों को मैंने कबूल कर लिया, तेरी इबादत काफ़ी है, अब इसके बाद तुझे नमाज रोज़े की ज़रूरत नहीं, और मैंने तेरे लिए जन्नत का टिकट दे दिया। देखे इधर उधर कुछ नहीं, फिर वही आवाज़ आई अब्दुल क़ादिर जीलानी, मैंने तेरे सारे गुनाह माफ़ कर दिए, तेरी सारे इबादतें कबूल कर ली और जन्नत में तेरा दाखिला कर दिया, अब तुझे इबादत की ज़रूरत नहीं। ऊपर देखा कुछ बादल नज़र आया, वहीं से आवाज़ आ रही थी।
कुछ कंकरी उठाए और मारा, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इबलीस मुझे धोखा देना चाहता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी वक्त तक नमाज पढ़ते थे, नमाज पढ़ाते थे, तू मुझसे कहता है क्या कि नमाज पढ़ने की ज़रूरत? तू शैतान है, तू मलऊन है, तू अल्लाह की तरफ से हांका हुआ है, मैं तुझे खूब अच्छी तरह जानता हूँ। आवाज़ आई, इससे पहले मैंने 40 आदमी को ठगा दिया, मैंने जब ये कहा कि सब माफ़ कर दिया, अब उन्होंने नमाज रोज़ा छोड़ दिया, लेकिन तुम बच गए। वो सब जाहिल किस्म के बेइल्म तकवा वाले थे, नमाज रोज़ा सब, इल्म कुछ नहीं, तुझे अल्लाह ने इल्म दिया ना, इस इल्म की बरकत से अल्लाह ने तुझे बचा लिया। ऐसा एक वाकया जिक्र करते हैं, मालूम यह हुआ कि इल्म के बग़ैर इस दुनिया में आदमी जीता है हमेशा फितने की जद में रहता है, कोई भी फितना उसको खींच कर अपनी तरफ कर लेगा, हमारा ईमान रुख्सत हो जाएगा, दीन रुख्सत हो जाएगा। लिहाजा मेरे भाइयों, फितने का ज़माना है, हमको चाहिए कि अपने ईमान की हिफाजत करें, किताब और सुन्नत पर अमल करें, उलमा के साथ जुड़े रहें, जमात के साथ लगे रहें और इल्म हासिल करने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको सही रास्ते पर चलाए, हिदायत से नवाजे, गुमराहियों से फितनों से बचाए। अकुल कौली हाजा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरु इन्नहु वल गफूरुर रहीम। الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم آمنا في أموالنا في أهلنا وفي بلادنا وفي أوطاننا اللهم اكتب لنا الصحة والسلامة والعافية في الدنيا والآخرة يا رب العالمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأهم وأتم وأكبر وقت السلام